दोस्तों ये है बैटरी ऑपरेटेड और बिजली से चलने वाला क्यूब 32। दोस्तों जैसा कि कस्टमर इसमें बोल रहा है कि इसके अंदर जो है ना ऑन तो है, सारे फंक्शन काम कर रहे हैं। ये मैं माइक्रोफोन लगाया है इसके अंदर और हेलो हेलो देखिए माइक में बोल रहा हूँ, कोई ऑडियो नहीं आ रही है, इसका वॉल्यूम फुल है। तो दोस्तों इसमें ऑडियो क्यों नहीं आ रही है, इसमें क्या खराबी है, उसको चेक करेंगे। इसको खोलते हैं और स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। दोस्तों मेरा नाम है ओम प्रकाश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ओपीएल इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों इसके पेज खोलता हूँ फटाफट। तो दोस्तों पेज खुल गए और इसको करते हैं हम बाहर। ये हो गया दोस्तों बाहर। अब देखिए दोस्तों ये है अपना बोर्ड, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हम चेक करेंगे हमारा स्पीकर तो ख़राब नहीं है। दोस्तों मैं सेट को ज़रा ऑन ऑफ करके देखता हूँ। दोस्तों स्पीकर में हल्की हल्की टिक टिक सुनाई देती है मुझे, तो इसका मतलब स्पीकर तो ठीक है। सबसे पहले मैं इसका ये देखिए स्पीकर की वायरें यहाँ लगी हुई हैं। ये है ग्रीन और वाइट। आप ध्यान से देखेंगे ग्रीन और वाइट दिखेंगी। ग्रीन और वाइट ये हैं, ये स्पीकर की हैं दोस्तों, ग्रीन और ये वाइट। ये देखिए दोस्तों पहले चेक किया हुआ है पहले ही ना। ये है इसकी आउटपुट की पिने, स्पीकर के आउटपुट की पिने। दोस्तों इसमें लगा होता है LH4040 IC, जिसकी आउटपुट पिनों पर जितनी मेन सप्लाई होती है उसकी जस्ट हाफ से थोड़ा ज़्यादा इस पर सप्लाई आती है। तो सबसे पहले इसको लगाते हैं। इसकी बॉडी होती है ग्राउंड और मीटर को रखेंगे 20 वोल्ट की रेंज में और यहाँ वोल्टेज नापते हैं स्पीकर की पिनों पर कितनी वोल्ट आ रही है। 7.6 वोल्ट। वोल्टेज तो लगभग ठीक बता रहा है दोस्तों मीटर से बताने पे। कई बार क्या होता है इसकी आउटपुट की IC की एक पिन की सप्लाई बंद हो जाती है तो स्पीकर की कॉइल से घूम के दूसरी पिन पे भी आने लगती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको करेंगे डिस्कनेक्ट। पहले ये ग्रीन वाला जो है ना, इसी को एक को डिस्कनेक्ट कर लेते हैं दोस्तों। इसका मतलब एक हो गया डिस्कनेक्ट ग्रीन वाला, और ये वाइट वाला दूसरा स्पीकर की तार भी हम डिस्कनेक्ट कर ली। तो सबसे पहले मैं अपना स्पीकर चेक कर लेता हूँ कि हमारा स्पीकर ठीक है या नहीं है। दोनों स्पीकर की तारें हमने हटा ली हैं, एक वाइट है एक ग्रीन है जैसे कि स्पीकर से आ रही है। सबसे पहले दोस्तों मीटर से कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं। इसका स्पीकर होता है, इस पर लिखा हुआ है 8 ओम या 4 ओम का स्पीकर होता है इसके अंदर। तो ये कंटिन्यूटी नाप रहे हैं, एक यहाँ और एक यहाँ। देखिए कंटिन्यूटी आ रही है लगभग 1 बता रहा है। तो इसको 200 ओम की रेजिस्टेंस में नापते हैं कितनी बताता है। दोस्तों लगभग 3 ओम के लगभग, मतलब 4 ओम मान के चलते हैं। तो अब हम इसको सेल से भी चेक कर लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको कई वीडियो में बताया है सेल से किस प्रकार चेक करेंगे। एक लगाएंगे पॉजिटिव यहाँ और नेगेटिव इस पे देंगे, तो आवाज़ अगर हमारा स्पीकर ठीक होगा तो टिक टिक की आवाज़ आएगी दोस्तों। देखिए इसका मतलब हमारा स्पीकर ठीक है दोस्तों। अब इसकी नापेंगे IC के ऊपर वोल्टेज। देखिए सबसे पहले 20 वोल्ट की रेंज में मीटर को रखेंगे, नेगेटिव लगा दी इसकी बॉडी पे और ये डायोड पे नापते हैं वोल्टेज कितनी आ रही है दोस्तों, 12 वोल्ट, ठीक है। तो यानी इसकी आउटपुट की पिनों पर जस्ट 7 या 8 वोल्ट आनी चाहिए। देखिए ध्यान से देखेंगे इस पिन पर कितनी वोल्ट आ रही है दोस्तों, 3 वोल्ट, ठीक है दोस्तों, कम है। फिर नापेंगे कितनी आ रही है दोस्तों, 7 वोल्ट, ठीक है दोस्तों, जस्ट हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा हो गई। तो इसका मतलब दोस्तों इसकी आवाज़ आएगी नहीं क्योंकि हमारे IC की वोल्टेज गड़बड़ है आउटपुट पिन की। तो सबसे पहले इस IC को निकालेंगे, देखेंगे हमारे IC के बोर्ड में कोई लूजिंग तो नहीं है। कई बार क्योंकि साउंड से ये हिल हिल के IC लूज़ भी हो जाता है। तो सबसे पहले इस IC को निकालते हैं। सबसे पहले IC को निकालेंगे, लेकिन शॉर्ट सेट को कर देते हैं हम, पावर को कर देते हैं ऑफ और इस IC को खोलते हैं दोस्तों। ये हो गया दोस्तों हमारा बोर्ड अलग। अब देखिए दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, देखेंगे बोर्ड के अंदर कोई लूजिंग तो नहीं है, ठीक है, कोई लूजिंग नहीं दिख रही है। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, अपने ये जो IC है ना इसकी पिनों को चेक कर लें। कई बार ब्रेक हो जाती हैं पिनें ना, एक बार इसकी रीसोल्डरिंग करके देख लेंगे हम IC की ना। पिने तो ब्रेक नहीं है, प्रिंट तो ब्रेक नहीं है दोस्तों, वो जांच लेना ज़रूरी है। ये दोस्तों ये हो गई सोल्डरिंग। अब मैं सेट को कर देता हूँ एक बार ऑन। उससे पहले क्या है, मैं स्पीकर की कर देता हूँ कनेक्शन। ये देखिए यहाँ से हटाया था ना हमने, यहाँ से हटाया था और ये हटाया था यहाँ से, तो इन दोनों को लगा देंगे। इसको यहाँ लगा देते हैं।
करते हैं ऑन। अभी भी दोस्तों कोई ऑडियो है नहीं इस पर, तो इसको चेक करने के लिए क्या करते हैं हम, सबसे पहले मीटर को रखेंगे 20 वोल्ट की रेंज में, और ये है इसकी नेगेटिव और ये है सप्लाई पिन है। ये इस साइड से गिनेंगे तो चौथी पिन है और सीधी साइड से गिनेंगे तो 11 नंबर पिन है दोस्तों। 12 वोल्ट आ रही है, यहाँ 7 आ रही है क्योंकि स्पीकर से घूम के आ रही है। यहाँ पे 7 वोल्ट आ रही है और यहाँ पर भी 7 वोल्ट आ रही है। तो दोस्तों मुझे इसका आईसी पे डाउट है, इसका आईसी ख़राब हो सकता है क्योंकि इसकी आईसी की पिनों पर वोल्टेज नहीं है प्रॉपर। जैसा कि मैं स्पीकर अलग कर देता हूँ, ये एक पिन हटा दी स्पीकर की मैंने। अब देखिए दोस्तों, वोल्टेज दोनों पिनों पर आनी चाहिए, 6.7 और ये देखिए 3.6। जैसा कि हमने देख लिया इसकी वोल्टेज जो है आउटपुट पिनों पर सही नहीं आ रही है, तो इसका मतलब ये आईसी हम अब चेंज करेंगे। दोस्तों इसके आईसी का नंबर है LA4440। तो ये LA4440 का आईसी मेरे पास है, मैं इसको निकाल के इसको डालता हूँ फिर, ठीक है। उसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, इस आईसी की करेंगे डिसोल्डरिंग। या तो आप डिसोल्डरिंग वायर से कर सकते हैं या पंप से कर सकते हैं। मैं आपको कुछ पिने डिसोल्डरिंग वायर से निकालूंगा और कुछ पिने पंप से अलग करके दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये है डिसोल्डरिंग वायर, ठीक है। कुछ पिने मैं इससे निकालता हूँ, बाकी पंप से निकालूँ। ये है मेरे पास लिक्विड फ्लक्स, तो इसके ऊपर मैं थोड़ी सी फ्लक्स लगा लेता हूँ। ध्यान से देखेंगे, थोड़ा सा मैं कैमरा कर देता हूँ जूम, ताकि आपको आराम से दिखाई दे सके दोस्तों, ठीक है। कुछ पिने इससे और कुछ पिने उससे। डिसोल्डरिंग वायर से निकालने के लिए दोस्तों, अगर आपके पास 35 वाट का आयरन हो तो बहुत अच्छी बात है, जल्दी निकलेगी, ठीक है दोस्तों। देखिए, आपने देखी किस प्रकार से ये पिने डिसोल्डर हो चुकी हैं। जैसा कि मैंने बताया था, कुछ पिने में आपको डिसोल्डरिंग पंप से निकालना बताऊंगा। ये है डिसोल्डरिंग पंप, वैक्यूम पंप है। इसमें क्या है दोस्तों, एक पिस्टन बना हुआ है। जब हम इसको रिलीज़ करते हैं तो हवा को अंदर खींचता है, तो गर्म किया हुआ यानी पिघला हुआ सोल्डर इस पंप के अंदर भर जाता है। देखिए वो कैसे काम करेगा। सबसे पहले पंप को करेंगे ऑन, पंप किया और ये लगाया, देखिए इस प्रकार से, और इसके ऊपर रखेंगे और ये देखिए सक कर लिया ना सोल्डर। इसको बार बार इसी प्रकार से इस प्रक्रिया को दोहराएंगे। अभी मेरे पंप के अंदर सोल्डर भरा हुआ है तो इसलिए थोड़ी दिक्कत सी लग रही है। इस पंप को साफ़ करना ज़रूरी होता है दोस्तों। ये हमारी सारी पिनें लगभग इसके अंदर फ्री हो चुकी हैं दोस्तों। इसको थोड़ा सा हिला के चेक करेंगे और इसको अगर कोई पिन टच हो रही हो तो उसको आयरन की सहायता से धीरे धीरे अलग कर देंगे। ऐसी की पिनों को हिला हिला के तोड़ देते हैं कई मैकेनिक, वो भी एक तरीका सुविधा के हिसाब से ठीक है, या आप अपनी अपनी समझिए किसी कौन सा तरीका आपने इस्तेमाल करना है, ठीक है दोस्तों। ये हमारा आ गया LA4440 आईसी, बिल्कुल जड़ में इसकी पिनें लगी हैं दोस्तों। अब इसकी करते हैं हम सोल्डरिंग। सबसे पहले मैं ये लिक्विड फ्लक्स जो है इसके अंदर डाल देता हूँ, ताकि हमें फ्लक्स ना लगानी पड़े सोल्डरिंग के लिए। सबसे पहले दोनों साइड की पिनों को लगाते हैं दोस्तों हमेशा, ताकि हमारे आईसी की सेटिंग देख लें हम अंदर बाहर कितना रखना है हमें। ये जड़ में जाना है बिल्कुल, तो हमने उसके हिसाब से सेट कर दिया, ठीक है दोस्तों। पिनें बिल्कुल सेट हो चुकी हैं। अब इसकी मैं कर देता हूँ सोल्डरिंग। फटाफट सोल्डरिंग करेंगे दोस्तों, बड़े ही ध्यान से देखिए। तो दोस्तों ये आईसी की फिटिंग हो चुकी है। अब मैं क्या करता हूँ, थोड़ी सी हीट सिंक पेस्ट इस आईसी के ऊपर लगा देता हूँ, ट्रांजिस्टर पे लगा देता हूँ। ये है दोस्तों 7805 5 वोल्ट का रेगुलेटर, और इसकी फालतू की पिनों को मैं छोटा कर देता हूँ थोड़ा, और इसको कर देते हैं इसके अंदर फिट।
देख लीजिए दोस्तों, इस प्रकार से आपने पेच लगा लेने इसकी। कोई दिक्कत आए तो आप मुझे फोन करके पूछ सकते हो। जैसा कि मैं कई वीडियो में बता रखा है कि आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं ओपीएल इलेक्ट्रॉनिक्स इन करोल बाग दिल्ली। ठीक है दोस्तों, ये स्पीकर की वायर इस पे लगाते हैं और फिर करते हैं इसको टेस्ट। ये वायर कहाँ से हट गई, ये है ग्राउंड की। देखिए ऑडियो की ग्राउंड है, ये हटी तो इसको हम ग्राउंड पे भी लगा सकते हैं। ये स्पीकर की वायर लगा देता हूँ। देखिए सबसे पहले हमने देखी ऑडियो चेक करी, ऑडियो आ गई यहाँ पे। हेलो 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 1 2 3 हेलो हेलो। तो दोस्तों ये तो होगी हमारी ऑडियो एकदम ओके। ठीक है, ये है इसकी ग्राउंड। तो ग्राउंड को मैं कर देता हूँ ग्राउंड। ये हो गया हमारे कनेक्शन दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार ये हमारा सेट हो गया ओके। देखिए मैं आपको चला के दिखा देता हूँ पेन ड्राइव। ये FM मोड। और ये अब मैं माइक भी आपको टेस्ट करा देता हूँ। ये माइक लगा दिया मैंने, ये माइक ऑन कर दिया। हेलो 1 2 3 हेलो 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 हेलो। दोस्तों मेरा नाम है ओम प्रकाश और आप देख रहे थे मेरा YouTube चैनल ओपीएल इलेक्ट्रॉनिक्स। वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब आपने वीडियो अंत तक देख लिया तो दोस्तों इसको लाइक भी कर दीजिए। थैंक यू दोस्तों।